एक बार की बात है, पार्क में रंग बिरंगे फूल खिले थे। वही रहता था एक हरा नीला तोता, जिसका नाम मिट्ठू था। रोज जब बच्चे स्कूल से लौटकर पार्क में खेलने आते, मिट्ठू पेड़ से उड़कर उनकी तरफ आ जाता। वह बच्चों के साथ लुका छिपी खेलता, कभी झूले पर बैठ जाता तो कभी उनकी गेंद हवा में पकड़ लेता। बच्चे हंसते हंसते थक जाते और मिट्ठू अपनी मीठी आवाज में चलो फिर मिलेंगे कहकर आसमान में उड़ जाता। इस तरह मिट्ठू बच्चों का सबसे प्यारा दोस्त